second theory which is given by Solon Lovett, SOLMS LAUBACK 1884। इन वैज्ञानिक ने इंजन के बारे में डायकोटोमसली जो द्वंद्व संरचना है उसे इन्होंने स्पॉर फील्ड के रूप में माना कि ये एक अतिनुमा संरचना है जो मॉडिफाइड होकर एक स्पोरेंजिया जो कि ट्रायंगल स्ट्रक्चर होती है का निर्माण करते हैं और इस प्रकार के बल को बाद में पॉवेल 1908, सीवार्ड 1910 एंड वेरोनोव्स्की 1910 इन तीनों ने भी इसे फेवर किया या इसी का अनुसरण किया। इन्होंने कहा कि दिस इज मॉडिफाइड स्पोरोफिल। थर्ड वैज्ञानिक जुरेनी JURANY जुरेनी 1871 जुरेनी 1871 के अंदर उन्होंने कहा कि दिस इज स्मॉल फर्टाइल ब्रांच, ये छोटी सी फर्टाइल ब्रांच है। इस पर ये 2 लीव्स इन फॉर्म ऑफ लॉग डेवलप होती है एंड वन इज टर्मिनल एक्सिस, इसके ऊपर टर्मिनल एक्सिस होती है। ये तीनों के तीनों फ्यूज होकर एक्समेंजिया नामक संरचना का निर्माण करती है और इस मठ को ये एपिकल और गमन दोनों के पश्चात बनने वाली संरचना होती है। इसे सेट स्टार्स बर्गर एंड ओविन UOVN नामक वैज्ञानिकों ने इसको फेवर किया। तो दिस इज समथिंग अबाउट द मार्फोलॉजिकल नेचर ऑफ स्पोरेंजिया ऑफ साइलम। तो नेक्स्ट टाइम द डेविड इस प्रकार स्पोर जनरेट होता है और जनरेट होने के बाद पूरा प्रोसेस का